इस दुनिया में नफरतें बहुत है, नफरत की बात भी बहुत होती है, लेकिन जब ऐसे प्रेम की तस्वीरें सामने निकल कर आती है, बाहर निकल के आती है, तो दुनिया विस्मित हो जाती है, दुनिया हैरान हो जाती है। आप देखेंगे किस तरीके से दो जानवर हैं जो एक इंसान से प्रेम करते हैं, और ये जानवर जो है, कुत्ता है, हिरन है, एक दूसरे के दुश्मन है, एक दूसरे के विरोधी हैं, उसके बावजूद एक थाली में खाना खाते हैं। आप देखेंगे ये राजा बाबू है, जिसे पिछले दिनों आपने बहुत प्यार दिया, बहुत ये वायरल हुआ, क्योंकि ये प्रेम ही ऐसा है, ये त्रिकोणीय प्रेम है। और हम इस वक्त उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले के कुछ जगहों में हैं, जहां पर एक कुत्ता, एक हिरन और एक इंसान की जोड़ी इस तरीके की है जिसकी चर्चा सारे देश में हो रही है।